मुझे अपना पोस्चर बहुत ज़्यादा बेटर लग रहा है 2 सेशंस के बाद, और फटीगनेस फील नहीं हो रही बिल्कुल भी, जैसे पहले होती थी। पेन रहता था वर्कआउट के बाद, वर्कआउट करने में बहुत एनर्जेटिक फील हो रहा है, और एनर्जी बहुत है मेरे अंदर अभी। ठीक है, उल्टा लेट लो। फेस इसमें स्लॉट में रखो। मेरी तरफ फेस करो। वन साइड और आगे बस थोड़ा सा ऊपर स्लाइड होगा, आगे बस लेग स्ट्रेट, होल्ड करना है। ऑपोजिट साइड, आगे और आगे बस। बैठना है थोड़ा सा रिलैक्स। हमारा बैठना है। रेस करो हैंड्स को, इसको इंटरलॉक करो फिंगर्स को, यहाँ रखो, बॉडी क्लोज करो। फिर से फेस अप, फेस अप, फेस फेस अप, lie down and slide towards leg straight कर दो, relax कर दो। रिलैक्स, बिल्कुल रिलैक्स हो। रिलैक्स। ठीक है, वन साइड टर्न करके उठ जाओ। ठीक है, वॉक करना। इजी फील कर रहे हो? इजीली फील कर रही हूँ काफ़ी। ठीक है, बट आपके सेशन में गैप बहुत ज़्यादा कर रहे हो, जैसे 10 डेज़ के बाद आ रहे हो, 15 डेज़ के बाद आ रहे हो, तो ऐसा नहीं करना। रेगुलर थोड़ा सा ट्रीटमेंट कराओ, तभी वो और आपको जो गोल है एक वो अचीव हो पाएगा। तो अब आप ऑल्टरनेट डे में आना आप सेशन। परसों